हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं बालापीर इलेक्ट्रॉनिक चैनल पर आप सभी दर्शकों का हार्दिक अभिनंदन करता हूं। दोस्तों देखिए, आज हमारे पास एक LG कंपनी का 14 इंच का अल्ट्रा स्लिम टीवी है। तो हमारे पास यह बनने के लिए आया है। तो दोस्तों, इसमें जो खराबी है वह यह है कि इसमें पिक्चर बिल्कुल सही आ रहा है, पर इसका आवाज़ नहीं आ रहा है। ठीक है, तो चलिए सबसे पहले हम आपको टीवी और DTH दोनों स्टार्ट करके आपको दिखा देते हैं एक बार। देखिए दोस्तों, मेरा टीवी में पिक्चर बिल्कुल सही आ रहा है, पर किसी भी चैनल में इसका आवाज़ जो है नहीं आ रहा है। और चलिए टीवी का हम वॉल्यूम भी बढ़ा कर देख लेते हैं। तो इसका टीवी का वॉल्यूम देख लीजिए दोस्तों, इसका टीवी का वॉल्यूम जो है 100% फुल है। और अब DTH का वॉल्यूम बढ़ाते हैं तो ये देखिए, हम DTH के भी वॉल्यूम बढ़ाकर फुल कर दिए हैं, फिर भी इसमें आवाज़ जो है टीवी में नहीं आ रहा है। तो चलिए सबसे पहले हम टीवी को बंद करते हैं और आपको बताते हैं कि ऐसा फॉल्ट कहाँ कहाँ से आता है। तो दोस्तों, ऐसा फॉल्ट आवाज़ वाला जो समस्या है यह 3 जगह से आता है। तो फर्स्ट हमारा टीवी, दूसरा AV कोड जो 2 पिन या 3 पिन का AV कोड लगता है उससे, और तीसरा हमारा DTH बॉक्स से आता है ऐसा फॉल्ट। ठीक है, तो दोस्तों यह टीवी हमारे पास बनने के लिए आया है। तो हमारा AV कोड और DTH दोनों सही है, तो हमारा खराबी टीवी में है। तो चलिए हम टीवी को पहले बनाएंगे और टीवी को खोलेंगे। उससे से पहले दोस्तों, मैं आपसे सादर प्रार्थना करता हूं कि अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही घंटी बटन को टच कर नोटिफिकेशन ऑल कर लें, ताकि अब ऐसे टेक्निकल वीडियो आप हमेशा देखते रहें। दोस्तों, हमने टीवी का सारा नट वगैरह खोल दिए हैं। अब AV कोड को निकाल देते हैं और टीवी के पीछे से कैबिनेट हम हटाते हैं, ताकि हमको किट में चेक करने में आसानी हो। तो देखिए दोस्तों, हमने टीवी को पूरी तरह खोल दिए हैं। और दोस्तों, इसमें सबसे पहले चेक करेंगे इसका स्पीकर इस टीवी का सही है कि नहीं। ठीक है, तो चलिए आपको स्पीकर चेक करके दिखाते हैं। तो दोस्तों, स्पीकर को चेक करने के लिए सबसे पहले किट में से हम इसका कनेक्शन स्पीकर का निकाल देते हैं। ये देखिए स्पीकर का तार है। और उसके बाद इसको मीटर से स्पीकर को चेक कर लेते हैं कि ठीक है कि नहीं। देखिए दोस्तों, इसमें कांटा शो कर रहा है, यानी स्पीकर इसका बिल्कुल सही है। स्पीकर में किसी प्रकार का कोई दिक्कत नहीं है। हमारा जो भी खराबी है इस किट में है, और किट में भी खराबी है जो वह साउंड सेक्शन में है। तो दोस्तों ये देखिए, यह काला हीट सिंक लगा हुआ है, इसी में IC लगा हुआ है साउंड सेक्शन का, और ख़राबी हमारा यहीं से आता है। ठीक है, देखिए दोस्तों, साउंड सेक्शन हमारा यह है, यही वाला साउंड सेक्शन है। तो चलिए सबसे पहले हम इसमें देखेंगे कि साउंड सेक्शन में मेरा सप्लाई जा रहा है कि नहीं जा रहा है। अगर सप्लाई आ रहा होगा साउंड सेक्शन में तो हमारा खराबी या तो IC में होगा या इसके कंपोनेंट पार्ट में होगा। ठीक है, तो चलिए सबसे पहले हम इसका वोल्टेज चेक कर लेते हैं। दोस्तों, हमने किट को उलट दिए हैं, आप वोल्टेज देखेंगे तो देखिए दोस्तों, हमारा साउंड सेक्शन यहाँ है, यही साउंड सेक्शन का IC लगा हुआ है। और ये देखिए, इस पर प्लस और इस पर माइनस, यानी ठंडा गर्म वोल्टेज यहाँ आ रहा है। और यहाँ पर फिल्टर कंडेंसर या देखिए फिल्टर कंडेंसर लगा हुआ है, यही हमारा सप्लाई आउट कर रहा है। और यह सप्लाई दोस्तों देख लीजिए, यह यहाँ से यहाँ एक जैक लगा है, और यह पावर सप्लाई से दोस्तों सप्लाई निकल रहा है। तो सबसे पहले हम टीवी स्टार्ट करेंगे और इसका वोल्टेज चेक करेंगे। दोस्तों, हमने टीवी में सप्लाई दे दिए हैं और मीटर को 200 का रेंज में सेट कर दिए हैं, और एक पिन को हम यहाँ पर ग्राउंड करेंगे और यहाँ पर देखेंगे वोल्टेज। तो देखिए दोस्तों, हमारा वोल्टेज यहाँ पर आ रहा है। ठीक है, वोल्टेज मेरा यहाँ पर सही है। और उसके बाद देखेंगे इसका 110 वोल्ट की सप्लाई। यह देखिए 110 वोल्ट की सप्लाई भी मेरा सही आउट हो रहा है, और यहाँ पर मेरा वोल्टेज भी आ रहा है। तो दोस्तों, जब वोल्टेज मेरा आ रहा है तो अब देखेंगे यहाँ से हमारा स्पीकर का कनेक्शन आउट किया है, तो हमारा यहाँ पर 18 वोल्ट बता रहा है। तो जब 18 वोल्ट सप्लाई वोल्टेज बता रहा है तो हमारा स्पीकर का जहाँ कनेक्शन होता है वहाँ हमको 9 वोल्ट, 8 से 9 वोल्ट के करीब बताना चाहिए। तो दोस्तों, यहाँ पर कोई भी वोल्टेज मेरा नहीं बता रहा है। ठीक है, तो दोस्तों हमारा किसी भी पिन पर, स्पीकर के किसी भी पिन पर कोई भी वोल्टेज नहीं बता रहा है। तो अब हम चेक करेंगे इसको दूसरे ढंग से। तो दोस्तों बताते हैं कि इसमें हुआ क्या है। तो दोस्तों, वीडियो को अंत तक ध्यानपूर्वक देखिए, तभी आप पूर्ण रूप से समझेंगे। तो दोस्तों देखिए, यहाँ एक ट्रांजिस्टर लगा हुआ है, यह ग्राउंड है, यह इनपुट है, और यह 5 वोल्ट आउट करता है। तो यह जो 5 वोल्ट आउट करता है,
यह आईसी को चालू करता है। जब यह 5 वोल्ट की सप्लाई निकालेगा तो यह आईसी जो है मेरा काम करेगा, यानी यह जो है स्टैंड बाई में हो जाता है। जब यह 5 वोल्ट नहीं निकलेगा तो हमारा साउंड सेक्शन का आईसी जो है स्टैंड बाई में चला जाएगा। ठीक है, इस पे वोल्टेज तो जाएंगे पर यह आईसी हमारा काम नहीं करेगा। उस स्थिति में हम सबसे पहले इस पर वोल्टेज चेक करते हैं कि इस पर वोल्टेज आता है कि नहीं। तो चलिए दोस्तों, हम इस पर वोल्टेज देख लेते हैं। ठीक है, तो हमारा यह देखिए, यह तो ग्राउंड है, इस पर हमारा वोल्टेज आउट आ रहा है। और यह देखिए हमारा 5 वोल्ट की सप्लाई यह ट्रांजिस्टर जो है निकाल रहा है। तो यह ट्रांजिस्टर निकाल रहा है, तो इसका प्रिंट पकड़िए। तो यह देखिए यहाँ से होकर और यहाँ से यहाँ एक रेजिस्टेंस लगा है और रेजिस्टेंस के बाद इस आईसी को सप्लाई दिया गया है। तो सबसे पहले हम यहाँ पर देखेंगे, तो यहाँ पर देखिए हमारा 5 वोल्ट के करीब आ रहा है। ठीक है, 4.5 वोल्ट 5 वोल्ट आ रहा है, देख लीजिए ध्यान से, ये देखिए। ठीक है, और यही वोल्ट, और यहाँ पर इसके ठीक रेजिस्टेंस के दूसरे सिरे पर हमको 2 से 3 वोल्ट के करीब वोल्टेज यहाँ आना चाहिए। तो ये देखिए हमारा यहाँ पर वोल्टेज नहीं आ रहा है। जब तक यहाँ पर 2 से 3 वोल्ट के करीब वोल्टेज नहीं आएंगे तब तक यह आईसी हमारा काम नहीं करेगा। तो देखिए दोस्तों, इसके पीछे जो है हमारा ट्रांजिस्टर से जो वोल्टेज आउट हो रहा है यह आ रहा है और रेजिस्टेंस के दूसरे सिरे पर वोल्टेज हमारा नहीं मिल रहा है। ठीक है, तो इस रेजिस्टेंस को हम सबसे पहले बाहर निकाल कर और चेक करेंगे, क्योंकि यह रेजिस्टेंस कटा हुआ हो सकता है। ठीक है, तो चलिए हम सबसे पहले किट को उलट देते हैं और दिखाते हैं आपको कि ये देखिए साउंड सेक्शन को, आईसी को चालू करने के लिए यह ट्रांजिस्टर से 5 वोल्ट की सप्लाई निकाला है। और जब यह सप्लाई निकलता है तो हमारा यह आईसी काम करता है, और यह सप्लाई जब आईसी पर नहीं जाएगा तो हमारा जो है साउंड सेक्शन का आईसी स्टैंड बाई में हो जाएगा। तो चलिए हाँ, ये देखिए, ये इस रेजिस्टेंस को हम निकालते हैं हम बाहर। ये दोस्तों देखिए हम इस रेजिस्टेंस को निकाल लिए हैं। अब चलिए इसको मीटर से चेक कर लेते हैं। तो दोस्तों ये हमने कांटा वाला मीटर रखा है, अब इससे हम इसको चेक कर लेंगे। ये देखिए, जब हमारा रेजिस्टेंस सही रहेगा तो कांटा हमारा शो करेगा। तो हमारा जो रेजिस्टेंस है यह है, तो देखते हैं इसका रेजिस्टेंस। तो देखिए दोस्तों, इस रेजिस्टेंस का वैल्यू नहीं बता रहा है, बिल्कुल यह 0 है। इसमें यह रेजिस्टेंस जो है दोस्तों हमारा कट गया है। ठीक है, तो चलिए इसके जगह पर दूसरा हम रेजिस्टेंस चेक करके दिखा देते हैं। दोस्तों इस रेजिस्टेंस का नंबर है 4.7K। ठीक है, 4.7K। तो इसके जगह पर देखिए हम दूसरा रेजिस्टेंस आपको दिखाते हैं। तो हम ये रेजिस्टेंस लगाएंगे 4.7K, इसको हम मीटर से चेक करके देख लेते हैं। ये देखिए हमारा रेजिस्टेंस यह कांटा शो कर रहा है। ठीक है, तो चलिए दोस्तों हम इसी रेजिस्टेंस को लगाएंगे किट में और उसके बाद किट को चेक करेंगे। तो देखिए दोस्तों, हम इस रेजिस्टेंस को यहाँ पर लगा दिए हैं। यह 4.7K का रेजिस्टेंस है। दोस्तों हमारे पास बहुत गाड़ी आते जाता रहता है, इसलिए बहुत से आवाज़ उत्पन्न होता है, इसलिए हमें क्षमा करेंगे। तो चलिए दोस्तों अब इसको हम सोल्डिंग कर देते हैं, और सोल्डिंग करने के बाद इसका जो फालतू का जो पिन बचेगा इसको हम काट के निकाल देंगे। ठीक है, इसमें प्रॉब्लम आवाज़ हमारा नहीं आ रहा था। ठीक है, इसका फालतू पिन काट के निकाल देते हैं। तो देखिए दोस्तों हम इसको काट देते हैं। ठीक है, तो अब जो है दोस्तों हम इस टीवी में सप्लाई देंगे और वोल्टेज को चेक कर लेंगे कि मेरा वोल्टेज जो नहीं बन रहा था वोल्टेज बना कि नहीं। तो चलिए इसको हम ग्राउंड कर दिए, टीवी में सप्लाई भी दे दिए हैं। अब इसका हम वोल्टेज देखेंगे। तो देखिए दोस्तों हमारा यहाँ पर वोल्टेज आ रहा था, अभी भी आ रहा है, और यहाँ पर मेरा वोल्टेज था। ठीक है, पर यहाँ नहीं बता रहा था, तो रेजिस्टेंस बदले हैं। तो अब देखते हैं वोल्टेज। ये देखिए दोस्तों हमारा वोल्टेज यहाँ पर आ गया, 2.5 वोल्ट के करीब यहाँ पर वोल्टेज हमारा आ गया है। तो अब देखते हैं कि जो हमारा स्पीकर का पिन पर जब वोल्टेज नहीं आ रहे थे वह वोल्टेज हमारा आया कि नहीं। ये देखिए दोस्तों हमारा वोल्टेज भी यहाँ पर आ गया है। तो सप्लाई वोल्टेज देखते हैं। तो सप्लाई वोल्टेज देखिए हमारा 15 वोल्ट के करीब है। जब आईसी काम कर गया तो जब लोड पड़ा तो वोल्टेज हल्का कुछ डाउन हुआ है। यहाँ पहले 18 वोल्ट बता रहा था, अब 15 वोल्ट बता रहा है। तो यहाँ पर हमारा देखिए 7.5 वोल्ट आ गया है। ठीक है, आधा वोल्ट यहाँ पर आता है। देखिए सारा स्पीकर के पिन पे वोल्टेज आ गया है। तो अब जो है दोस्तों हम करेंगे कि इसमें स्पीकर का तार लगाएंगे और ये भी कोड को लगाकर और देखेंगे कि मेरा साउंड और पिक्चर आता है कि नहीं। और इसमें दिक्कत था हमारा साउंड का, तो देखते हैं कि हमारा साउंड आता है कि नहीं। ठीक है, और किट को उलट कर और इसमें स्पीकर का कोड लगाते हैं।
तो ये देखिए दोस्तों, हम यहाँ पर स्पीकर का तार लगा देते हैं। ये हम स्पीकर का कोड लगा दिए हैं। देखिए दोस्तों, ये स्पीकर का कोड है। अब हम यहाँ पर ए भी पिन लगाएंगे। तो अब जो है दोस्तों, हम यहाँ पर ए भी पिन लगाएंगे और देखते हैं कि हमारा स्पीकर से आवाज़ आया कि नहीं आया, टीवी में आवाज़ आया कि नहीं। तो ये देखिए, इसको हम लगा दिए और उसके बाद जो है दोस्तों, टीवी को हम स्टार्ट कर दिए हैं। तो टीवी स्टार्ट होगा। तो आ गया है। देखिए दोस्तों, सबसे पहले आवाज इसका आ गया है। आवाज को हम कम करते हैं। दोस्तों, इसमें जो आवाज नहीं आ रहे थे, आवाज बिल्कुल सही आ गए हैं। तो चलिए आप टीवी का आप पिक्चर भी देख लीजिए। देखिए दोस्तों, इसका पिक्चर ठीक है और पिक्चर के साथ आवाज भी मेरा आ गया है। तो यह टीवी जो है दोस्तों, पूरी तरह ठीक हो गया है। तो दोस्तों, वीडियो अगर अच्छा लगे तो बाईं साइड अंगूठे के निशान को टच कर लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही घंटी बटन को टच कर नोटिफिकेशन को ऑल कर लीजिए। तो धन्यवाद दोस्तों मेरा वीडियो देखने के लिए।